ऑक्सीजन घट गया है, धीरे धीरे उड़ेगा, 5-10 सेकंड लगेगा उसको और हाँ देखा भाग जाएगा। आ गया पावर में। जब तक उसके पूरा ब्लड प्यूरीफाई नहीं होगा, ऑक्सीजन हर जगह नहीं पहुंचेगा तो भाई कैसे। आय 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 देखने में लेकिन है बड़ा स्मार्ट मछली। स्मार्ट है ना? साला साफ नहीं दिख रहा है, कैमरा में कोई गड़बड़ी ले ले रहा है। नेंगनी तो छोड़ नहीं रहा था भाई कैसे। मर जाएगा। रख दे हम हमारे हाथ में लगा। हा कितना कितना मछली है, देखो देखो देखो।